شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. سامعین کرام، حاضرین مجلس اور میرے عزیز دوستو، اللہ تبارک و تعالی کا بڑا شکر ہے جو ہمیں اس طرح کی محفلوں میں جمع کرتا ہے جہاں دینی باتیں ہوتی ہیں. درود و سلام ہو اس نبی پاک اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے پیغام کو پہنچانے کے لیے ہر وہ کوشش کی جو ایک انسان کر سکتا ہے، یہاں تک کہ اس پیغام کو پہنچانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی بڑی تکلیفیں اٹھانی پڑی، مصیبتیں جھیلنی پڑی، مار کھانی پڑی، گالیاں سننی پڑی، اور اتنا ہی نہیں بلکہ اپنا وطن چھوڑنا پڑا اور مائگریٹ کرنا پڑا، ہجرت کرنا پڑا. تو گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم لوگ ہجرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سن چکے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہجرت کیسا تھا. انشاءاللہ آج کی نشست میں ہم جانیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچتے ہیں 24 ستمبر، ابھی ستمبر کا ہی مہینہ چل رہا ہے، اتفاق کی بات ہے کہ 15 ستمبر ہے آج. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 24 ستمبر 622 عیسوی میں، اور قمری اعتبار سے دیکھیں گے، مون کے اعتبار سے دیکھیں گے تو 12 ربیع الاول پیر کے دن، منڈے کے دن صبح صبح جب سورج طلوع ہوتا ہے، اس وقت ایک طرف سورج طلوع ہو رہا اور ایک طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں طلوع ہو رہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچتے ہیں. تو مدینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچتے ہیں، اور پہنچنے کے بعد مدینے کو ایک شکل دیتے ہیں ریاست کی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینے کو ایک ریاست، ایک سٹی کی شکل دینے کے لیے کیا کیا اقدام کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، انشاءاللہ آج ہم لوگ ان ساری چیزوں کو جانیں گے کہ ریاست مدینہ کا قیام کیسے عمل میں آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اقدام کیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی جیسے میں نے بتایا کہ صبح صبح طلوع
शम्स के साथ, सूरज के तुलू होने के साथ साथ सनराइज हो रहा है एक तरफ, और एक तरफ दीन का सनराइज हो रहा है। जनाबे मोहम्मद और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना पहुंचते हैं। मदीने के लोग इस्तकबाल करने के लिए अपने अपने घरों से निकलते हैं और ये अशार पढ़ती हैं बच्चियां, और लोगों के जबान पर होता है ये शेर, तला अल बद्र अलैना मिन सनियातिल विदाई वजब अश्शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाह दाइन अय्युहा अल्मबऊस फीना जित बिल अम्रिल मुताई। तो ये शेर पढ़ते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लोग इस्तकबाल करते हैं, और इस्तकबाल का एक तरीका था कि लोग जो है अपने अपने औजार लेकर के, आज भी देखेंगे कि कोई जब बड़े गेस्ट आते हैं तो उनके इस्तकबाल के लिए उमूमन क्या होता है कि कुछ बड़े पटाखे फोड़ते हैं या तो इस तरह के कुछ रस्म अदा कर औजार के साथ जाते हैं उनका इस्तकबाल करने के लिए। तो यही कुछ था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदीना आमद पर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी चलते चलते उस जगह ठहरी जहाँ पर आज मस्जिद नबवी वाक़ है, जहाँ पर आज मस्जिद नबवी वाक़। हर कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी की नकील पकड़ता, और हर किसी की ख्वाहिश थी, कबीले के कबीले वाले चाहते कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे यहाँ ठहरे। हर कोई चाह रहा था, हर कोई ये शर्फ हासिल करना चाह रहा था। बड़ी ही सआदत की बात होती जिसे ये मर्तबा मिल जाए, जिसे ये मौका मिल जाए जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होस्ट हो, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेज़बान हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी बैठी, अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अनु आते हैं और फौरन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सामान होता है वो पकड़ लेते हैं। और साद बिन ज़ुरारा, वो क्या होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी की नकील पकड़े हुए थे, जो जिमाम होता है उसे पकड़े हुए थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सारे लोग असरार कर रहे थे कि हमारे यहाँ ठहरे, हमारे यहाँ ठहरे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिसके हाथ में असासा है मैं उसी के वहाँ जाऊँगा। और ये शर्फ मिला हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु को। हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु का घर जो था वो दो फ्लोर पर मुश्तमिल था। आज हम लोग जो बोलते हैं ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग्राउंड फ्लोर पर रहना पसंद किए, और जो अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु थे उन्हें कहा कि आप ऊपर चले जाएं। लेकिन अबू अय्यूब अंसारी देखिए मोहब्बत रसूल जो होती है ना, इसे कहते हैं सहाबा कराम के अंदर एकदम कूट कूट करके भरी हुई थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हु नहीं चाह रहे थे कि मैं ऊपर रहूं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे रहें। ऊपर के फ्लोर में चलेंगे तो जाहिर सी बात है कि पैरों के नीचे, नीचे के फ्लोर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी अपनी एक सोच थी कि हम कैसे ऊपर रहें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बार बार असरार किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि काफ़ी लोग मिलने के लिए आएंगे, उस वक्त हो सकता है मुझे बार बार नीचे उतरना पड़े, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत नबी और बाकायदा तौर पर बैयत उकबा उला और बैयत उकबा सानिया के वक्त बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल कर चुका था। मुसअब बिन उमैर, अब्दुल्ला बिन इब्ने उम्मे मक्तूम जो आए थे उस वक्त, बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल कर चुका था। उसीलिए वफूद मदीना, बाहर से आने वाले लोग जो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आते तो बार बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊपर के फ्लोर से नीचे आने में बड़ी तकलीफ होती। उसी लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं नीचे ही रहना पसंद करता हूँ ताकि काफ़ी लोगों को मिलने में आसानियाँ हों। मदीना पहुँचने के बाद क्या हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ लोग आए और शिकायतें की। नई जगह थी,
सहाबा कराम जो मक्का से हिजरत करके आए थे, अपना घर माल हर चीज छोड़ करके आए थे, सारा मालो मता छोड़ करके आए थे, हर चीज छोड़ दिया, कुर्बान कर दिया और आए मदीना। नई जगह थी। जब इंसान नई जगह पर जाता है तो उमूमन एक चीज देखा जाता है कि या तो वहां का पानी सेट नहीं होता है या वहां की हवा सेट नहीं होती। ये उमूमन देखा गया। आज भी अगर हम सफर करते हैं तो यही चीज सेम सिचुएशन था कि साहब अकराम जो 500 किलोमीटर दूर से आए हुए थे, मक्का से आए थे, वहां की आबो हवा अलग थी, यहाँ के आबो हवा अलग थे। वहां बहुत सारे साहबा कराम बीमार पड़ गए, तबीयत खराब हो गई। आते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत करते हैं कि इस तरह बहुत सारे साहबा कराम की तबीयतें नासाज हो रही हैं, तबीयतें खराब हो रही हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की मदीना के लिए, अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैना अल-मदीना कहुब्बिनल मक्का औ अशद वसहिहा वबारिक फी साइहा वनकुल हम्माहा फजअल फी बिल जुहफा। तो ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ की कि अल्लाह मदीना में बरकत दे, मदीना की आबो हवा को मुसलमानों के लिए रास बना दे, उनके लिए ठीक कर दे, सही कर दे और यहाँ की सा में बरकत दे। तो क्या हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने वो जो बीमारी थी फजअलहा बिलजुहफा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस बीमारी को जुहफा की तरफ, एक मकाम है वहां रवाना कर दिया, वहां भेज दी गई वो बीमारी। अब यहां पर जानने की बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने में तशरीफ लाए तो उस वक्त मदीना की हालात कैसी थी, वहां कैसे लोग बसा करते थे, कैसे लोग बसा करते थे। वहां पर तीन तरह के लोग थे। एक तो वो लोग जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले थे। चाहने वालों में भी दो टाइप के लोग थे, एक वो जो हिजरत करके मक्का से यहां आए थे और एक वो जो कि मदीना के ही बाशिंदे थे, जो कि यसरिब के ही बाशिंदा थे, जिसमें से औस और खजरज के लोग थे। और कुछ वो लोग थे जो मुशरिकीन थे, दूसरी किस्म के वो लोग थे जो कि मुशरिकीन थे, जो अभी तक इस्लाम कबूल नहीं किए थे, इस्लाम कबूल नहीं किए थे और इस्लाम दुश्मनी में अभी तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों का साथ दिया करते थे, जिसमें से अब्दुल्लाह बिन उबई बिन सलूल था और उनके साथी जो कि रईसुल मुनाफिकीन भी बाद में कहलाया। और तीसरे किस्म के वो लोग थे जो यहूदी थे, जो यहूदी थे, यहूदी बनू कैनुका बनू नजीर, ये कुछ कबीले थे जो कि वहां ठहरा करते थे मदीना में, बनू कुरैजा। ये काफी अरसा से ये बनू कुरैजा बनू नजीर बनू कैनुका ये लोग कहां से आए, ये तो यहूदी है लेकिन अरब में इनका दाखला कैसे हो गया। ये एक्चुअली रूमी सल्तनत वाले इन पर जुल्म करते थे और जुल्म की वजह से ये लोग यहां पनाह गुजीन हुए थे। और ये लोग जब आए थे तो ये अरब वालों को और मदीना वालों को बद्दू समझते थे, उन्हें उम्मी कहते थे, अनपढ़ कहते थे और उनके मुख्तलिफ उनका इस्तेहसाल करते थे। क्या है कि उनके बारे में आता है ना कि ये ऐसे यहूदी थे जिनके बारे में आयतें भी नाजिल हुई हैं, व मिन अहलिल किताब मन इन तअमनहु बिकिंतारिन युद्दिही इलैक, कि उनमें से कुछ ऐसे यहूदी हैं, कुछ अच्छे लोग भी थे जिनके पास अगर थोड़ा सा भी अगर माल रखा जाता, मतलब इतना माल रखा जाता जो बड़ी मकदार में होती तो वो भी वो वापस कर देते। एक किस्म के यहूदी ऐसे लोग थे और दूसरे किस्म के यहूदी ऐसे थे, वमिनहुम मन इन तअमनहु बिदिनारिन ला युद्दिही इलैक, कि अगर उनके पास एक दीनार भी रखा जाता, एक छोटी कौड़ी भी रखी जाती ना, तो वो उसे वापस नहीं करते थे। उसके लिए क्या करना पड़ता था, ला युद्दिही इलैक इल्ला मा दुमत अलैहि कायमा, हाँ ये कि अगर हाँ इसरार पर इसरार करते रहे, उसके सर पर जाकर के खड़े होते थे तब जाकर के वो वापस करते। ऐसे लोग थे
और ये यहूदी की दूसरी एक सोच क्या थी कि ذلك بانهم قالوا ليس علينا في الاميين سبيل, वो कहते थे कि ये जो यहूदियों की सोच थी ये तो जाहिल लोग हैं, ये उम्मी लोग हैं, अनपढ़ लोग हैं, इनको अगर हम इनका मालों को लूटेंगे हड़पेंगे तो हम पर कोई गिरफ्त ना होगी, पकड़ ना होगी। वह यकुलून अलल्लाहि कदीम वहुम यालमून, और ये अल्लाह पर छोटी बातें तराशते थे जानबूझ करके। तो ये इस तरह के तीन लोग थे मदीना में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में तशरीफ ला चुके थे, जब मदीना में तशरीफ ला चुके थे। एक वो मुसलमान थे जो कि मुसअब बिन उमैर अब्दुल्लाह इब्न उम्मे मक्तूम के दावत और तबलीग से काफ़ी लोगों ने इस्लाम कबूल कर चुका था, और मुशरिकीन थे दूसरे, तीसरे यहूद थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे माहौल में जब पहुंचे, ऐसी जगह पर पहुंचे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने को रियासत बनाने के लिए, एक सिटी बनाने के लिए, मदीना बनाने के लिए, मदीना का मतलब ही होता है सिटी, शहर, सबसे पहले क्या किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक मस्जिद की बुनियाद डाली। मस्जिद की बुनियाद उसी जगह पर डाली जहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊंटनी बैठी थी। वो जगह जो है दो यतीम बच्चों की थी, सहल सुहेल की थी, और उस जगह पर कुछ खजूर के दरख्त भी थे, और रिवायत तारीख में आता है कि वहां पर कुछ कब्रें भी थी, कुछ कब्रें भी थी जो कुछ क्रिश्चियन लोगों की थी, नसारा भी वहां पर बसा करते थे, तो उन लोगों की कब्रें थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जगह को बराबर करवाया और बाकायदा तौर पर उस मस्जिद के लिए उस जमीन को खरीदा गया। ऐसा नहीं है कि उन बच्चों ने कहा कि हम इसे फिदियतन देना चाहते हैं, गिफ्ट करना चाहते हैं मस्जिद के लिए, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा तौर पर उस जमीन को, जमीन की जो रकम बनती थी उन बच्चों को अदा किया, और बाकायदा तौर पर मस्जिद की तामीर शुरू हुई। मस्जिद की तामीर में हर किसी ने जो हिजरत करके आए थे और जो वहां के बाशिंदे थे, बाद में उनको अंसार के लकब से ताबीर किया जाता गया, जो कि वहां के अंसार थे, अंसार का मतलब होता है मदद करने वाला, उन सारे लोगों ने मिल करके इस मस्जिद की तामीर में हिस्सा लिया। मस्जिद की तामीर कच्चे ईंट से की गई, और बाकायदा तौर पर उसका जो छत बनाया गया वो खजूर के पत्ते से बनाया गया, खजूर, क्योंकि वो यसरिब जो एरिया था, वो जो एरिया था वहां पर खजूर की ज्यादा से ज्यादा खेतियां हुआ करती थी, तो सहाबा कराम ने उसकी छत के लिए खजूर के पत्तों का इस्तेमाल किया, और जो पिलर से होते हैं, पिलर के लिए खजूर का जो तना होता है, जो दरख्त का तना होता है, उस तना को इस्तेमाल किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निकाह में अभी तक दो ख्वातीन थी, जो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा और हजरत सौदा बिन्त ज़मआ रजी अल्लाह तआला अन्हा, इनके लिए भी दो हुजरे बनाए गए उसी मस्जिद से मुत्तसिल। देखिए कितनी सीधी सादी जिंदगी थी, चाहते तो मतलब बिल्कुल सोने का भी घर तामीर हो सकता था लोग चंदा करके मुख्तलिफ किस्म के, लेकिन वहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसीलिए कहा गया कि हमारे लिए हर हर मरहले में, हर हर मसले में और हर हर मोमेंट में वो हमारे लिए एक आइडियल है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त उस रियासत को आगे बढ़ाना शुरू किया जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ ना था, खाली हाथ, बिल्कुल कुछ ना था, किसी किस्म का माल ना था, ऐसे लोगों के साथ मिलकर के वो चीजें खड़ा कर रहे थे जो बिल्कुल लुट लुटा करके आए थे, सारी चीजों को लुट लुटा करके आए थे, और यहां पर खजूर के तने से और जो हुजरे तामीर किए गए वो इतने सीधे साधे मामूली थे कि बिल्कुल उनका जो दरवाजा रखा गया, दरवाजे के लिए लकड़ियां ना थी, वहां पर कपड़े का इस्तेमाल किया गया।
मस्जिद के तीन दरवाजे बनाए गए और हुजरात मस्जिद से मुत्तसिल बनाए गए, इब्तिदाअन दो हुजरे बनाए गए क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अब तक दो अजवाज, दो जौजा आपके साथ थी, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा जो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हा की बेटी थी और हजरत सौदा बिन्त ज़बआ रजी अल्लाह ताला अन्हा के लिए। यहाँ पर देखिए, अब यहाँ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मस्जिद का तामीर करवा चुके, लोग नमाजों के लिए गैदर होना शुरू हुए और उस वक्त अभी पांच नमाजें अदा की जाने लगी, लेकिन लोगों को नमाज के वक्त का पता ना चलता कि कब नमाज का वक्त शुरू हो रहा है और कब नमाज का वक्त ख़त्म हो रहा है। बहरहाल लोगों को नमाज की जमा करने के लिए लोगों के पास कोई तरीका ना था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया क्योंकि आबादी बढ़ रही थी, यहाँ पर मुख्तलिफ कबीले कबीलों में मुसलमान बिखरे और बटे हुए थे, सारे लोगों को नमाजें अदा करने के लिए आनी थी। लोगों से मशवरा किया गया, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के मशवरे से एक लफ्ज कहा जाता था, अस्सलातुल जामिया, अस्सलातुल जामिया, ये वर्ड इस्तेमाल किया जाता था। मतलब एक पुकारने वाला मदीने की गलियों में जाता और पुकारता ये वर्ड अस्सलातु जामिया, तो सारे लोग समझ जाते कि हाँ नमाज का वक्त शुरू हो चुका है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मशवरा कर रहे थे तो काफ़ी लोगों ने अपने अपने एतबार से मशवरा दिया, कुछ लोगों ने कहा कि नाकुस बजाई जाए, नाकूर पर सूर फूकी जाए, है ना। मतलब अब देखेंगे कि हमारे हिंदुस्तानी कल्चर के जो हिंदू लोग होते हैं वो फू मारते हैं और एक किस्म का आवाज़ प्रोड्यूस होता है और लोग समझ जाएंगे कि, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये गैर कौमों का मजहबी तरीका है, इसे ना अपनाया जाएगा। और अब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के इस मशवरे को अपनाया गया अस्सलातु जामिया, और लोग इसी अल्फाज पर सारे लोग नमाज के लिए जमा होने लगे। उसी दौरान क्या हुआ कि एक सहाबी अब्दुल्ला बिन जैद बिन अब्द रब्बी ने ख्वाब में देखा कि कोई शख्स आता है और उनके सामने जो आज हम अजान के कलमात अदा करते हैं उन अजान के कलमात को वो अदा कर रहा है। सुबह होती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और सारी बातें बयान करते हैं कि मैंने ऐसा ख्वाब में देखा कि कोई शख्स था जो मेरे सामने इस तरह के अल्फाज बोल रहा था। हजरत उमर इन चीज़ों को सुने, फौरन वो दौड़ते हुए आए, उन्होंने कहा कि मैंने भी ऐसे ही ख्वाब देखा है, मैंने भी ऐसे ही ख्वाब देखा है। हजरत उमर रसूलुल्लाह तआला दौड़े हुए आते हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अब्दुल्ला से कि बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु की आवाज़ आपकी आवाज़ से ऊंची है, उन्हें ये कलमात बताएं और वो अजान के कलमात कहेंगे। और उस वक्त से ये अजान के कलमात कहे जाने लगे और जिस पर लोग सारे नमाज के लिए जमा होने शुरू हुए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ियाम मदीना के लिए, मदीना के इस्टेब्लिश के लिए जो स्टेप्स उठाया, उन स्टेप्स में बड़े बड़े दो स्टेप्स थे, एक तो मवाखात का स्टेप्स और दूसरा मीसाक का स्टेप्स। मवाखात यानी मुहाजिर सहाबा का अंसार सहाबा के साथ औस और खजरज वाले जो कि इस्लाम कबूल कर चुके थे इनके दरमियान मवाखात करवाया। मवाखात क्या होता है? भाईचारगी, इनके दरमियान भाईचारगी करवाया गया। भाईचारगी क्या होता है कि जब ब्रदरहुड, जब लोग आए घर बार छोड़ करके तो उनके पास कुछ ना था, हर चीज लुटा करके आए थे। तो जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू अय्यूब अंसारी के मेहमान बने थे, वैसे ही अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु किसी और के मेहमान बने, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु किसी और के मेहमान बने। तो हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर में मवाखात की मीटिंग रखी गई, बाकायदा तौर पर सहाबा
जो कि अंसार के थे और मुहाजिर के थे, सारे लोग जमा हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ मवाखात कायम करवाया कि जो जिस अंसारी सहाबा के घर में रहते हैं वो उनका भाई होगा, वो उनका भाई करार दिया। और इतनी अच्छी तरीके से उस मवाखात को कायम किया गया और अंसार भी दिल खोल करके अपनी हर चीज लुटाने के लिए, सहाबा जो मुहाजिर पर हर चीज को लुटाने के लिए तैयार हो गए, हर चीज को। यहां तक क्या आता है कि अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु, जो कि साद बिन रबी के भाई करार पाए, उनके बारे में आता है कि उन्होंने हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ से कहा कि मेरे बागात हैं, मैं बागात में से आधा आपको हिस्सा दे देता हूँ और आपको जो पसंद है आप उसे चूज कर लीजिए और बाद बाकी मैं रख लूँगा। यहाँ तक कह दिया कि मेरी दो बीवियाँ हैं, उस वक्त अभी तक पर्दे का हुक्म नाजिल ना हुआ था, पहली हिजरी थी, तो उनमें से आप चूज कर लें, देख लें, जो पसंद आ जाए मैं उसे तलाक दे दूंगा, इद्दत गुजरने के बाद आप उनसे निकाह कर लें। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि अल्लाह ताला आपके मालो बरकत में, मालो दौलत में बरकत अता करे, मुझे बाजार का रास्ता बता दे। तो साद बिन रबी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बनू कैनुका के बाजार का रास्ता बताया अब्दुर्रहमान बिन औफ को। अब्दुर्रहमान बिन औफ वहां गए, कुछ तेल कुछ घी वगैरह की खरीदो फरोख्त की और कुछ ही दिनों में अल्हम्दुलिल्लाह उनके पास भी काफी माल हुआ और उन्होंने एक अंसारी साहबिया से निकाह की। मुहाजिर अंसार साहबा के दरमियान इतना घुल मिल गए कि अपने हर चीज को उनके लिए कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। यहां तक के बागात का जो मसला खड़ा हुआ, हर चीज में उनको शरीक ठहराने लगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में आकर के बहुत सारे लोगों ने कहा कि मुहाजिर साहबा ने मतलब लेने से इनकार कर देते थे, अंसार साहबा को तकलीफ होती थी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अंसारों ने, जो अंसार साहबा थे, उन्होंने एक तजवीज़ रखी कि अगर ये लेना पसंद ना करते हैं तो हमारे जो बागात हैं ये हमारी ज़मीनें हैं, इसमें ये काम करे और काम करने के बाद जो फायदा होगा वो आधा फायदा उनका होगा, आधा फायदा हमारा होगा। लेकिन अंसार साहबा क्या हुआ कि मुहाजिर साहबा को जब वो काम करते थे तो ये भी आकर के साथ में काम करना शुरू कर देते थे ताकि मुहाजिर साहबा की तकलीफें थोड़ी कम हो जाए। तो बहरयार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एतबार से मदीना को इस्टैब्लिश करने के लिए, आज हम देखेंगे तो एक स्मार्ट सिटी बनाने की, जो उस वक्त की सिचुएशन था उस वक्त के एतबार से स्मार्ट सिटी बनाने की हर तजवीज पेश की, हर तरह का तरीका अमल अपनाया जो उस सिटी को बेहतर से बेहतर बना सके। आज हम लोग बोलते हैं ना कि हंगर फ्री सिटी है ना, तो इस तरह का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वैसा सहाबा कराम के दरमियान ये मवाखात कायम करके वो चीज कायम किया। यहां तक कि आता है कि एक अंसारी सहाबी के घर में एक मुहाजिर सहाबी आ जाते हैं, उनके घर में खाना ना होता है, ज्यादा थोड़ा खाना होता है, वो बच्चों के लिए काफी हो जाएगा, उतना ही खाना था। अब बच्चों को दें, खुद खाए, उनको दें, तो मियाँ बीवी मशवरा करते हैं, कहते हैं कि खाने के जिल के लिए जब बैठेंगे तो चिराग को बुझा देना, रात का वक्त था, ताकि जो मुहाजिर साहबी हैं वो पेट भर करके खा लें। तो इस कदर तरबियत की गई कि वो खुद भूखा रहना पसंद करते, अपने बच्चों को भूखा रहना पसंद करवाते, लेकिन सामने वाले को भूखा नहीं देखना चाहते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सिटी के एस्टेब्लिश के लिए, उस रियासत के एस्टेब्लिश के लिए, स्टेट ऑफ मदीना के एस्टेब्लिश के लिए वो तरीका जो हम लोग पढ़ते हैं कि हर कामयाब सिटी में क्या होता है कि यूनिवर्सिटी कायम की जाती है, एजुकेशन का एहतमाम किया जाता है, वहां भी बड़ा एहतमाम किया गया।
और सुफा नामी जगह यानी चबूतरा बनाया गया मस्जिद नबवी से मुत्तसिल, और बाकायदा तौर पर वहां पर 70 सहाबा रहा करते थे। कुछ रवायत में आता है तादाद मतलब नहीं है, बहरहाल जिसमें से अबू हुरैरा जो बाद में आए थे वो रहा करते थे, काफ़ी सहाबा सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुख्तलिफ सहाबा कराम उसी जगह रहते थे और इल्म दीन हासिल करते थे। देखिए मस्जिद, आज हम लोग जो कॉन्सेप्ट रखे हैं मस्जिदों का कि नमाज अदा करें फिर उस मस्जिद को लॉक करें और चले जाएं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मस्जिद थी ना, वही मस्जिद यूनिवर्सिटी भी थी, वही मस्जिद हॉस्टल भी था। उसी मस्जिद में जब कैदियों को लाया जाता था तो वहीं रखा जाता था। यहां तक कि बनू नजरान का जब वफद आया था जो कि ईसाई थे, कोई गेस्ट हाउस नहीं था आजकल की तरह, कोई गेस्ट हाउस नहीं था, तो उसी मस्जिद में उनको ठहराया गया। यहां तक क्या आता है कि जो उसी दौरान उनकी इबादत का वक्त भी आ चुका था, तो उसी मस्जिद में बाकायदा तौर पर उन्हें अपने दीन के मुताबिक इबादत करने की भी इजाजत दी गई। उसी मस्जिद के अंदर तालीम और तरबियत हो रही है, नमाजें अदा की जा रही है। उसी मस्जिद में पता चल रहा है कि कभी बद्दू आते हैं, वो बद्दू का वाकया जो कि पेशाब कर देता है, सारे लोग मारने के लिए दौड़ पड़े होते हैं, हर किसी के लिए खुला था, आओ यहां, नो रिलीजियस बैरियर, कोई बैरियर नहीं, कोई भी आ सकते हैं, यहूदी आ सकते हैं, क्रिश्चियन आ सकते हैं, आकर के देखो, इस्लाम को समझो, जानो, फिर इस्लाम को कबूल करो। बहुत सारे लोग कहते हैं कि इस्लाम तलवार के जोर पर फैला है, ऐसा नहीं था, अखलाक के जोर पर पहुंचा। हाँ कुछ चीजें थी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो मक्का के बड़े बड़े जालिम जाबिर को जो छोड़ करके आए थे मदीना में, कुछ ऐसे लोग थे जो दो मुखिया थे, सीधी जबान में दो मुखी थे, जो मुनाफिक के नाम से जाना जाता है, अब्दुल्ला बिन उबै बिन सलोल, ऐसे लोगों का पाला था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में आए तो ये अब्दुल्ला बिन उबै बिन सलोल ये खजरज का शख्स था और उसका सरदार था, और औस और खजरज में काफी सालों से झगड़े चल रहे थे, जंगे बुआस के नाम से, बैटल ऑफ बुआस के नाम से, वो बैटल खत्म हो करके अब ये लोग आपस में सुलह कर चुके थे, और इस अब्दुल्ला बिन उबै को ये लोग बादशाह बनाने वाले थे, अपना किंग बनाने वाले थे। उस वक्त क्या हुआ था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां आए। अब ये सोचिए कि एक शख्स को जब सारा चीज उनके कौम वाले, उनके कबीले वाले, उनके मदीना वाले, उनके सिटी वाले चुन लिए हैं कि अब हम उसे अपना प्रेसिडेंट बनाएंगे, और अचानक कोई दूसरा शख्स आता है और उनके सर पर अगर ताज रख दिया जाता बादशाह की, कितनी बड़ी तकलीफ होगी, बड़ी तकलीफ होगी। लेकिन वो तकलीफ को तो जाहिर ना किया, मुसलमानों के साथ रहता तो सबको कहता ये मोहम्मद है, ये नबी है, इनके इत्तबा करो, लेकिन जब पीछे जाता तो किसी भी तरीके से हर वो तरीका अपनाता जो मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाते। ये अब्दुल्ला बिन उबै बिन सलूल था। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आए थे तो उस वक्त और एक बड़ा शरीर शख्स था, क्योंकि देखिए हर सिटी में हर जगह शरारतियों की कमी नहीं होती है, कोई ना कोई सर उठाता है, काब बिन अशरफ, काब बिन अशरफ। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए तो तीन यहूदी कबीला थे जिसमें से एक बनू नजीर थे, बनू नजीर का सरदार काब बिन अशरफ बड़ा शरारत पसंद शख्स, जबान में तासीर थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, उनके हजों में अशार कहता, मुसलमानों की औरतों के ताल्लुक से नाम ले ले करके से गंदे अशार कहता, मुसलमानों को बड़ी तकलीफ होती, मुसलमानों को बड़ी तकलीफ होती। और जंगे बदर में जब
मक्का वाले हार गए थे उस वक्त इसने बाकायदा तौर पर कुरैशियों के साथ राबते कायम करके बहुत सारे इंफॉर्मेशन लीक करता था, ये वो शख्स था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका भी इंतजाम करवाया, सहाबा कराम से पूछा कि इसके साथ क्या क्या जाए, ये गुस्ताख रसूल है। खैर वो अपने अंजाम तक पहुंचा मोहम्मद बिन सलमा के हाथों। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, चूंकि आबादी बढ़ रही थी, जहां भी आबादी बढ़ता है या लोग एक जगह जमा होते हैं वहां कुछ आईन की जरूरत होती है, दस्तूर की जरूरत होती है, बगैर दस्तूर के एक सिटी का रहना नामुमकिन होता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा तौर पर मिसाक मदीना के नाम से, मिसाक मदीना कहा जाता है, और जिसमें एक दस्तूर को बाकायदा तौर पर तहरीर किया गया। उमूमन लोग कहते हैं कि सबसे पहले तहरीरी दस्तावेज मैग्ना कार्टा का दस्तावेज है जो 1215 ईस्वी में हुआ था जॉन फर्स्ट के टाइम पर, लेकिन नहीं है पहला। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उस्वा है ना, वो हर हर मैदान में है, बड़े एजुकेशनिस्ट है, वो तो नबियों के सरदार थे ही। जो सुफा यूनिवर्सिटी कायम हुई उसके चांसलर थे, और बाकायदा तौर पर वहां जो आइन कायम हो रहा था, आज हम लोग क्या जानते हैं कि अंबेडकर ने आइन लिखी, फलाने ने आइन लिखी, अमेरिका का आइन बहुत छोटा है, मुख्तसर है, यहां वहां की चीजें कहती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त, चूंकि अब मल्टी कल्चरल और मल्टी रिलीजियस सिटी हो चुका था मदीना, ऐसे सिटी के लिए एक आइन का, एक दस्तूर का अमल में लाना जरूरी था। बगैर आइन के क्या होता कि एक दूसरे के साथ लड़ सकते थे, कत्लो गारत गिरी हो सकती थी, एक दूसरे के साथ झड़पे हो सकती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बैत उकबा उला किया था, तो जो मदीने के वफद आए थे उस वक्त कुछ बातों पर बैत हुई थी मदीना के वफूद के साथ, उन बातों को बाकी रखते हुए कि तौहीद पर कायम रहना है, चोरी ना करना है, बदकारी से बाज रहना है, औलाद को कत्ल ना करना है, झूठी तोहमत ना लगाना है, चुगलखोरी ना करना है, हर अच्छी बात पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करना है। इन छह बातों पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो बयत हुई थी, उन सारी चीजों को बाकी रखते हुए मुसलमानों के लिए कुछ दफात रेडी हुए, कुछ आर्टिकल्स, हम लोग बोलते हैं ना आर्टिकल नंबर 21, 22, इसी तरह कॉन्स्टिट्यूशंस, तो ये दफात 53 यानी 53 आर्टिकल्स पर वो एक कॉन्स्टिट्यूशन रेडी हुआ, जिस कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ मुसलमानों के लिए, क्योंकि हर किसी को उनका हक दिया जाना था, ऐसा नहीं कि अब ये सिटी मुसलमानों की है तो सिर्फ मुसलमानों को मिले और दूसरों पर जुल्म हो, ऐसा नहीं। बाकायदा तौर पर ये दस्तावेजात जो तैयार हुए, हर किसी के हक को, हर किसी का ख्याल किया गया। और यहां पर पहली जो कुछ ही को मैं यहां पर बयान करता हूं, क्योंकि वक्त बिल्कुल नाकाफी है। तमाम मुसलमान अपने आप को रजाकार समझेंगे, है ना। क्या होता है कि रजाकार, मस्जिद बन रही है आकर के खिदमत करें, किसी को तकलीफ हो रही है आकर के उसका हेल्प करें, कहीं वेलफेयर का काम हो रहा है आकर के साथ दें, तमाम मुसलमान रजाकार होंगे। मुसलमान आपस में अमनो इत्तेहाद कायम रखेंगे, जो इस्लाम की बुनियाद है, अमनो इत्तेहाद यूनिटी को कायम रखेंगे। इसीलिए तो आया है ना, क्योंकि देखिए मुसलमान मदीना में क्यों जमा हो रहे हैं, वो सेंट्रलाइज हो रहे हैं, वो पहले डिसेंट्रलाइज थे, बिखरे हुए थे,
बिखरे हुए थे, बिखरे हुए पारों को एक जगह जमा किया जा रहा था। उसीलिए जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना आए ना, तो इर्द गिर्द के जितने भी कबाइल जो इस्लाम कबूल कर चुके थे उन्हें मदीना में जमा होने के लिए कहा गया। कुछ लोग हबशा की तरफ हिजरत करके चले गए थे, उन्हें भी वहां से वो लोग आहिस्ता आहिस्ता मदीना में सेंट्रलाइज होना शुरू हो गए। क्यों? क्योंकि जब एक जगह जमा हो जाते हैं ना तो ताकत बनती है। छोटी सी मिसाल देता हूँ जो इस टॉपिक से हट करके, सूरज की शुआएं बिखरी हुई होती हैं, किरणें है ना, जो रेज होता है बिखरा हुआ होता है, जब उसको लेंस के जरिए एक जगह जमा करके किसी पेपर पर डाला जाता है उस पेपर को जला दीजिए। तो यही था कॉन्सेप्ट कि सारे लोग क्या हुआ कि एक जगह अब जमा होना शुरू हुए, क्योंकि ये एक ऐसा कानून बनने वाला था जो कयामत तक रहने वाला है और इसके लिए सेंट्रलाइज होना बहुत जरूरी था, इत्तेहाद होना ही बहुत जरूरी थी, बगैर इत्तेहाद के कुछ नहीं हो सकता है। क्योंकि जब मुसलमान मदीना में आए ना तो उस वक्त क्या हुआ कि उस वक्त क्या हुआ कि जैसा कि अब्दुल्ला बिन उबै बिन सलूल, उस तक कुरैशियों की जानिब से धमकी आमेज खत आया, थ्रेटेंड लेटर आता है कि तुम्हारे पास मक्का के भागे हुए लोग हैं, तुम उन्हें निकाल दो, उनके साथ जंग करो और उन्हें भगा दो वहां से। अब्दुल्ला बिन उबै अपनी जंग इनके साथ लड़ने के लिए, जो इस्लाम कबूल कर चुके थे उनके कबीले से भी और जो के मुहाजिर थे उनसे लड़ने के लिए अपनी टीम तैयार कर रहा था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर आ जाती है ना, तो फौरन उसके पास जाते हैं और वो हक्का बक्का हो जाता है कि अरे खबर कैसे पहुंच गई, और उसे कहते हैं कि कुरैश जितना तुमको नुकसान नहीं पहुंचा सकते, थ्रेटन जो लेटर था उसमें था कि अगर तुम इनको नहीं निकालोगे तो हम तुम्हें आकर के खत्म करते हैं, हम तुम्हारे साथ लड़ेंगे। तो इसीलिए अब्दुल्ला बिन उबै टीम तैयार कर रहा था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते हैं और कहते हैं कि क्या तुम अपने लोगों को मारना चाहते हो, वो लोग आकर के जितना तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकते बल्कि तुम आपस में लड़ करके उससे ज्यादा बड़ा नुकसान कर लोगे। तो इस तरह से उसकी टीम बिखर जाती है और उसका मंसूबा नाकाम हो जाता है। तो इन सारी चीजों के लिए अभी तक तो कोशिशें जारी थी। यहूद तो ऐसी कौम थी जो कि हमेशा मुखालिफत पर मुखालिफत, कभी यहां से निकाला गया कभी वहां से निकाला गया, अभी एक सदी भी नहीं हुई कि कभी इटली से निकाल करके भेजा गया फिलिस्तीन पर, पूरे फिलिस्तीन को कब्जा कर लिए। तो यही वो कौम थी जब रूम से निकाल करके मदीना में यसरब में आकर के बैठे और वो कहते थे कि अरबी जो अरबी जबान बोलने वाले ये तो बद्दू है, इन पर हुकूमत करना जायज है, इनको जिस तरह चाहो इस्तेमाल करो। इसलिए यहां पर यूनिटी का दर्स देना था मुसलमानों को, एक जगह यूनाइट करने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सेकंड आर्टिकल्स को बताया। मुख्तलिफ चीजें हैं जो कि मुख्तसर अंदाज में मैं बता रहा हूं। इसके बाद अगर उनमें कोई इख्तलाफ हो तो आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फैसला को तस्लीम करना पड़ेगा, क्योंकि वहां पर औस और खजरज का कबीला था, मुख्तलिफ मल्टी रिलीजियस बन चुका था, नसारा थे, कोई ये था, अगर उनके दरमियान आपस में कुछ डिस्प्यूट होता है तो उसे फाइनल जज किसे समझेंगे, उनका तो एक चीफ जज होना चाहिए, तो फाइनल जज किसे समझना है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझना होगा। मुसलमानों के मुख्तलिफ अनासिर को हुकूक व फराइज के लिहाज से मसावी समझा जाएगा। इसके बाद जो फौजी खिदमत सबके लिए जरूरी होगी, फौजी खिदमत सबके लिए जरूरी होगी, इस तरह के मुख्तलिफ आर्टिकल्स को लिखा गया मुसलमानों के लिए और मुख्तलिफ चीजें हैं। इसके बाद क्या हुआ कि मीसाक़े मदीना को जो ये दस्तूर बनाया जा रहा था, इसकी मुख्तलिफ वजूहात भी थी कि क्यों इस तरह से एक दस्तूर को अमल में लाया जा रहा है। पहली तो जैसे मैं बताया कि यहूद बड़ी मुखालिफ कौम थी, कहीं वो फिर से मुखालिफत पर ना आमादा हो जाए, क्योंकि काब बिन अशरफ वो हुकूमत करते थे
इन अरबियों पर, औसो खजरज पर, और औसो खजरज का सरदार जो होने वाला था, जो मदीने का बड़ा बादशाह बनने वाला था अब्दुल्ला बिन सलूल, ये लोग कहीं मुखालिफत पर ना आ जाए, मुसलमानों का तहफ्फुज और बैरूनी खतरात से बचाया जाना, चूंकि मुसलमान अब बढ़ रहे थे आहिस्ता आहिस्ता और इनकी दुश्मनियां भी बढ़ रही थी। जाहिर सी बात है कि जब कोई कौम पनपती है, बढ़ती है, तो उनके दुश्मन भी बढ़ते हैं। कुरैश से दुश्मनी बढ़ करके सारी अदनानी कबीला पर अब फैलने वाली थी, जो कि पूरे इर्द गिर्द नवाह में थे, मक्का के इर्द गिर्द में थे, मुख्तलिफ कबाइल में थे, सारी जगह फैलने वाली थी। तो उन खतरात से बचाना था मुसलमानों को। तीसरी क्या चीज थी कि कुरैश दोबारा रुकावट ना बन जाए, क्योंकि कुरैश ही एक बड़े रुकावट थे। और चौथी क्या चीज थी कि बिला रुकावट इस्लाम की तबलीग हो सके। इन चीजों पर आइन को कायम किया गया। कुछ चीजें थी जो कि यहूदियों के लिए लिखी गई थी, दूसरे हिस्से का ताल्लुक जो था, एक तो मुसलमानों के लिए बना और दूसरा क्या है कि यहूदियों के लिए बना। और कुछ चीज़ें, कुछ दफ़ात ऐसे थे, कुछ आर्टिकल्स ऐसे थे, कुछ कवानीन ऐसे थे कि जो कि मल्टी रिलीजियस सारे लोगों के फ़ायदे के लिए थे। मदीना में रहते हुए यहूदियों को मजहबी आज़ादी होगी, मजहबी आज़ादी, फ्रीडम ऑफ रिलीजन। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्स्ट टाइम दुनिया वालों को बताया कि इस्लाम फ्रीडम ऑफ रिलीजन देता है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन का कॉन्सेप्ट देता है, बशर्ते ये कि तुम गद्दारी ना करो इस्लामी स्टेट में रह करते हुए। उसके बाद के दफात में लिखा गया कि मदीना का दिफा जिस तरह मुसलमानों पर लाजिम है, इसी तरह यहूद भी उसे अपनी जिम्मेदारी समझेंगे। कोई अगर बाहर से हमला करने के लिए आ रहा है तो वो सिर्फ मुसलमानों की जिम्मेदारी नहीं होगी, जो भी वहां का बाशिंदा है, जो भी वहां रह रहा है, जी रहा है, वो भी आए और दिफा में लड़े, वो सिर्फ मुसलमानों की जिम्मेदारी नहीं होगी। बैरूनी हमले के वक्त मुसलमानों के साथ साथ मुत्तहिद होकर मदीना के दिफा में हिस्सा लेंगे। हर कातिल सजा का मुस्तहिक होगा, हर कातिल सजा का मुस्तहिक होगा। क्योंकि उमूमन क्या होता है कि हम लोग देखते हैं कि जो बड़े बड़े लीडर्स होते हैं वो कत्ल कर देते हैं, वो खून पर खून कर देते हैं, वो जुल्म पर जुल्म करते हैं, लेकिन उन पर कोई मुकदमा नहीं चलाया जाता है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्स्ट टाइम करप्शन फ्री सिटी का कॉन्सेप्ट पेश किया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि हर कातिल को, हर मुजरिम को सजा दी जाएगी, चाहे वो उसकी पोजीशन कुछ भी हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के कत्ल नाहक पर अगर वर्षा रजामंदी से खून बहा लेने पर आमादा ना हो तो कातिल को जल्लाद के हवाले किया जाएगा। क्या होता है क्या कि कुछ कमजोर टाइप के कबीला होते थे, वो क्या खानदान होते थे, और उनके खानदान के किसी आदमी को अगर मार दिया जाता तो वो डर से बदला नहीं लेते थे, अगर हम आज बदला ले लेंगे तो कल फिर आएंगे पूरे लोगों को खत्म कर देंगे। तो उस वक्त क्या कॉन्सेप्ट पेश किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं, अब डरने की जरूरत नहीं है, अगर फला कबीला वालों ने, फला कबीला के शख्स ने अगर कत्ल किया है और ये कबीला वाले अगर ये फिदिया नहीं ले रहे हैं तो ठीक है, उस शख्स को पकड़ के लाओ और उसे बाकायदा कोर्ट में रखा जाएगा, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में ले जाया जाएगा और बाकायदा उसके सजा सुनाई जाएगी, जल्लाद के पास उसे पेश किया जाएगा। तो ये मुख्तलिफ बातें थी जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मीथाक मदीना, जो मुख्तलिफ दफात पर शामिल थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर्ज कराया। और इसका ये जब सारे लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पॉलिटिकल इश्यूज को भी जो सुधार दिया, ये कवानीन को सामने रख करके, इधर से कुरैश वाले चल भुनने लगे कि ये लोग एक दूसरे शहर में जा करके अपना मकाम मर्तबा बना रहे हैं। उस वक्त क्या हुआ था कि साद बिन माज़ रज़ियल्लाहु ताला अनु वो उमरा की गर्ज से मक्का गए हुए थे। साद बिन माज़ रज़ियल्लाहु ताला अनु
उम्रा की गर्ज से मक्का गए हुए थे और वो अबू सुफियान उमैया बिन खल्फ के साथ काबा का तवाफ कर रहे थे, तो वो तवाफ करने के दौरान अबू जहल से भेंट हो जाती है, मुलाकात हो जाती है, और वो धमकी देता है कि अगर तुम ये अबू सफवान के साथ ना होते तो तुम्हारी जान वापस ना जाती, तुम उन लोगों को पनाह दे करके रखे हो, उन्हें निकाल देना। तो इधर से पूरी तरीके से ये लोग जन भूलने लगे, उधर पूरी तरीके से इस्लामिक स्टेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इकदाम था उस रियासत को कायम करने के लिए, हर एतबार से उसको बेहतर बनाने के लिए, उसे बेहतर बनाया। और इधर से कुरैश फिर तैयारी करते हैं मुखालिफत में लड़ने के लिए, आगे बढ़ते हैं, और फिर वो वक्त आता है जब जंगे बदर का मौका होता है। तो इस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक इस्लामिक स्टेट मदीना की बुनियाद रखी, जो अल्हम्दुलिल्लाह आज मदीनतुल मुनव्वरा के नाम से जाना जाता है। तो मैं सारे मुसलमानों से यही गुजारिश करता हूँ कि वो इस्लामी तारीख को पढ़ें, जानें, उसके उसूल और मबादियात को पढ़ें, समझें, तब पता चलेगा कि असल क्या है और उसूल क्या है, हकीकत क्या है, और अपनी जिंदगी को उसके मुताबिक ढालने की कोशिश करें, अपने हर जवाब को रेडी रखें, क्योंकि दुनिया इस मुकाम पर पहुंच चुकी है ये कि हो ना हो कब वार छिड़ जाए, हो ना हो कब हालात बिगड़ जाए, मुसलमान को उन सारी चीजों से वो सारे कवानीन मालूम होने चाहिए, जब जाकर के मुसलमान कामयाब हो सकता है। जिस इस्लामिक स्टेट ने भी इन कवानीन को अपनाया वो हमेशा ऊंचे मुकाम पर रहे, जिन लोगों ने भी इसे छोड़ा वो दूसरों के गुलाम बनते चले गए और उनकी अपनी शनाख्त भी ख़त्म हो गई। तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हमें इस्लामी तारीख जान करके उसे दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फ़रमाए और हमें उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान मजीद।